क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसी भी जगह है जिसे हवाई जहाज का कब्रिस्तान कहा जाता है? और तो और यहाँ लाखों एरोप्लेन खराब पड़े हुए हैं। आखिर इनको इस तरह कबाड़ में क्यों फेंका गया है? और ये कब्रिस्तान कौन से देश में है? तो चलिए जानते हैं। यहाँ पर पिछले 105 सालों से एरोप्लेन को कबाड़ में फेंका जा रहा है, जिनकी संख्या दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है। ये एयर ग्रेवयार्ड 2600 एकड़ में फैला हुआ है, जिसकी देखभाल में 500 से ज्यादा वर्कर्स हमेशा लगे रहते हैं। पहले जहाज के इस कब्रिस्तान को हजारों लोग देखने आते थे, लेकिन अब यहाँ लोगों के आने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। लेकिन यहाँ बहुत सारे मिलिट्री एरोप्लेन क्यों रखे गए हैं? तो दोस्तों, जब भी कोई मिलिट्री एयरक्राफ्ट खराब हो जाते हैं तो उसे पहले यहाँ लाकर रखा जाता है, फिर उसके अंदर से सभी जरूरी पार्ट्स निकालकर उसे ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। ये जहाज का कब्रिस्तान अमेरिका के एरिजोना के टक्सन रेगिस्तान में है। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें।